बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग सब? उम्मीद करती हूँ सब लोग खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ व मान में रखे। अल्लाह ताला हमारी ज़िंदगी में बरकतें दे, मुश्किलें आसान करे। आज मैं लेके आई हूँ नाश्ते के लिए एग वेजिटेबल रेसिपी, जो कि बहुत ही मज़ेदार और इजी रेसिपी है, हेल्दी रेसिपी है। बहुत सारे लोगों का इस रेसिपी, ये जो वेजिटेबल है, इसके बारे में नहीं पता होता, मगर ये जो सब्ज़ी है हमारी सेहत के लिए बहुत ही अच्छी है और बहुत मज़ेदार बनती है। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने लिए हैं 4 मैंने ग्रीन चिली लिए हैं। इनको काट के मैं चॉप कर लूँगी। रफली चॉप करना है, बहुत ज़्यादा बारीक भी नहीं करना। उसके बाद मैंने लिए हैं 2 जो है लहसुन के, वो मैं काट लूँगी बारीक करके। और 1 इंच का मैंने लिया अदरक का टुकड़ा। ये सारी चीज़ें मैं इनको रफली चॉप कर लूँगी। उसके बाद सब्ज़ी काटेंगे। अच्छा, ये जो सब्ज़ी है, तो ये मशरूम के जो पत्ते हैं, तो ये अक्सर मैंने देखा है कि बहुत कम लोग होते हैं जिन लोगों ने रखी होती है, क्योंकि वो यही बोलते हैं कि बाजी ये बिकती नहीं है, कोई लेता नहीं है, महंगी है। तो काफ़ी लोगों को इसके बारे में पता भी नहीं होता है, पूछ के चले जाते हैं, तो इसलिए हम ये रखते नहीं हैं, ख़राब हो जाती है। तो मैं अक्सर लाती हूँ, हम लोग नाश्ते में बनाते हैं अंडे के साथ मिक्स करके, ऐसे भी हरी मिर्चें डाल के। तो इसको थोड़ा क्रंच कच्ची कच्ची बनानी पड़ती है तवे पे या पैन में, आप बना लें तो बहुत मज़े की बनती है। और सबसे पहले ये हेल्दी बहुत होती है, बच्चों के लिए बहुत अच्छी होती है, नाश्ते में ख़ास करके ये बहुत अच्छी होती है अगर आप बना के खाएं। तो मैंने ये ली थी, 400 रुपये की ली थी। ये अच्छी खासी महंगी, 800 रुपये की ये किलो मिलती है। 400 रुपये की ली थी, तो मैं इसमें 4 अंडे ऐड कर लूँगी और बहुत आसानी से ये बनेगी और बहुत मज़ेदार बन के तैयार होगी। अब मैंने इसको अच्छी तरह धो लिया था, एक एक पत्ता करके अंदर से। ये बिल्कुल जुड़ी होती है, इसको सफाई जो है तो वो अच्छी तरह करनी पड़ती है, अंदर कोई कीड़ा वगैरह कोई इस तरह की कोई चीज़ ना हो। तो अच्छी तरह मैंने इसको साफ़ करके देख के धो लिया था। तो अब मैं इसको काट लूँगी, काट के साइड पे कर लूँगी। और साथ ही में यहाँ पे मैंने लिए 4 अंडे। अंडे तोड़ के इनको साफ़ करके फेंट लेंगे हम। अच्छा, मैंने अक्सर देखा है कि ये जो नाश्ते की जो रेसिपीज़ होती हैं बहुत कम होती हैं। ज़्यादातर लोग ये जो मुश्किल रेसिपी हैं, जो हमारी सेहत के लिए इतनी ज़रूरी भी नहीं है, इतनी ख़ास भी नहीं है, जिस तरह हलीम हो गई, उसके बाद कबाब हो गए, उसके बाद पता नहीं क्या क्या मिक्स करके बहुत सारी मसाले पका पका के हम चीज़ों का सत्यानाश करते हैं। तो वो भी मैं भी बनाती हूँ, ऐसा नहीं है कि हम लोग नहीं बनाते, मगर बहुत कम बनते हैं हमारे घर में, ना होने के बराबर बनते। तो ये जो रेसिपी आपके लिए हेल्थ के लिए अच्छी होती हैं, आपके बच्चों के लिए अच्छी होती हैं। ख़ास करके नाश्ता आपके बहुत ज़्यादा अच्छा होना चाहिए और क्लासी होना चाहिए, जो आपकी सेहत के लिए अच्छा हो। तो मैं नाश्ता हमेशा बहुत अच्छे से बनाती हूँ, जल्दी उठती हूँ, तो कभी भी इस चीज़ पे नहीं करती। बचपन से लेके आज तक मैंने बच्चियों को, अपनी बच्चियों को बहुत अच्छे से नाश्ता दिया है। और मैं हस्बैंड भी कभी नाश्ते के बगैर नहीं किए, और नाश्ता भी उनको बहुत अच्छा बना के देती हूँ। तो यहाँ पे मैंने सब्ज़ी काट ली, अंडे भी फेंट लिए। अब पैन में या ऑयल इसमें जाएगा। अब ये सब्ज़ी, इसको मैं थोड़ी सी बस इसको मैं फ्राई कर लूँगी। 1 मिनट के लिए मैंने इसको फ्राई करना है, ज़्यादा इसको हम पकाएंगे नहीं, क्योंकि बिल्कुल ये जब हम खाएंगे तो ऐसा लगे जैसा एक क्रंच सा आपके मुंह में आ रहा है, तो ये इसका टेस्ट ज़्यादा ये टेस्टफुल होगी। तो इसको बहुत ज़्यादा हमने पकाना नहीं है, एकदम खिचड़ी नहीं बनानी है। तो 1 मिनट के लिए मैं इसको फ्राई कर लूँगी। तो यहाँ पे तकरीबन 1 मिनट हो गया इसको फ्राई होते हुए। अब मैं साइड पे कर लूँगी। तो यहाँ पैन में मैं लूँगी ऑयल। तो जो मैंने बारीक चॉप करके रखी थी हरी मिर्चें और लहसुन, उसके बाद अदरक, वो ऐड करके इसको भी मैं 1 मिनट के लिए ही इसको मैं थोड़ा सा सोटे कर लूँगी। तो जब इसकी अच्छी सी हरी मिर्च और लहसुन की खुशबू आने लगेगी, हम तब बस इसको उतार देंगे। तो यहाँ पे तकरीबन इसको भी मैंने 1 मिनट तक के लिए फ्राई कर लिया है। अच्छी सी इसकी खुशबू आ रही है। ये सारी चीज़ें अलग अलग फ्राई करने का मकसद ये है कि इस तरह ज़्यादा टेस्टफुल, एक ही पैन में अगर आप सारी चीज़ें डाल देंगे तो एक साथ, तो वो कोई चीज़ ज़्यादा गल जाएगी, कोई कुछ समझ नहीं आएगी, रेसिपी अच्छी नहीं बनेगी। अब इसको हम ये सब्ज़ी जो मैंने फ्राई करके रखी थी उसके ऊपर डाल देंगे। पैन में फिर से ऑयल डालूँगी और जो मैंने एग फेंट के रखे थे वो इसमें ऐड कर लूँगी और इनको मैं पका लूँगी। तो इस तरह की जो रेसिपीज़ होती हैं वो मज़े की बनती हैं, अलग टेस्ट होता है, बच्चे भी बहुत शौक़ से खाते हैं और मज़ेदार भी बनती हैं। तो यहाँ पे मैंने इसमें 2 चम्मच भर के मैंने मक्खन ऐड किया है। मक्खन ऐड करके इसको अच्छी तरह हम मिक्स कर लेंगे। उसके बाद मैंने काले मिर्च डाले 1 चम्मच, नमक मैंने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर लिया, कुटी हुई लाल मिर्च इसमें जाएगी। ये ऑप्शनल है, अगर आप नहीं खाते हैं तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। उसके बाद इसको करेंगे मिक्स।
अब जो सब्ज़ी मैंने बना के रखी थी ये इसको उसमें डाल देंगे और इसको अच्छी तरह हम मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारी ये रेसिपी तैयार हो गई है। बस इसको इतना ही पकाना है। चूल्हा हमारा ऑफ हो गया है, तो इसको बस मिक्स करेंगे और उसके बाद हम इसको सर्व कर लेंगे। बहुत ज़्यादा इसको पकाना नहीं है। तो बहुत ही आसानी से हमारी नाश्ते की हेल्दी रेसिपी बन के तैयार हुई है। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को मेरी रेसिपी अच्छी लगती होंगी। अगर अच्छी लगती है लाइक और शेयर लाजमी किया करें। अब मैं इसको सर्व करूँगी और इसके बाद हम करेंगे नाश्ता। इसको अगर आप ऐसे भी चम्मच के साथ खा लेंगे तब भी ये बहुत अच्छी है। अगर रोटी या ब्रेड इसके साथ खाना चाहते हैं तब भी बहुत मज़ेदार है। तो ये देखें कितनी मज़ेदार बन के तैयार हुई है। आप लोग एक दफ़ा इसको लाजमी ट्राई कीजिएगा। इसके साथ ही अब मैं दूसरी रेसिपी बनाऊंगी जो मैंने सुबह आज नाश्ते में मैंने जूस बनाया था उसकी रेसिपी है। तो अब मैं जूस बना लूँगी। तो यहाँ पे मैंने लिया है, एक मैंने लिया है शलजम, उसके बाद दो मैंने लिए सेब लिए हैं, वो काट लूँगी बारीक करके। तो साथ ही मैंने लिए दो मैंने लिए चुकंदर। चुकंदर मैंने इसके छोटे साइज़ के दो चुकंदर थे, इसको भी मैं काट के पीस कर लूँगी छोटे छोटे। उसके बाद मैंने लिया एक खीरा, एक गाजर है, इनको भी मैं छोटे टुकड़ों में काट लूँगी। उसके बाद दो इसमें मैं लेमन ऐड कर लूँगी और 2 इंच का मैंने अदरक का टुकड़ा लिया है, इसको भी मैं बारीक काट लूँगी। ये भी हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। अदरक अगर आप जूस में डालेंगे तो आपकी स्किन के लिए अच्छा है और आपको अगर कहीं दर्द है जिस्म में उसके लिए बेहतरीन चीज़ है। उसके बाद अब मैंने काट के इसको जग में ऐड कर लिया है, आधा ऐड कर लूँगी और 1 गिलास पानी का ऐड करूँगी। पहले मैं इसको थोड़ा सा ब्लेंड कर लूँगी। उसके बाद जो बाकी बचे हुए सेब और गाजर वगैरह है उसको ऐड कर लूँगी। उसके बाद इसमें मैं डालूँगी 1 चम्मच, आधा चम्मच मैंने काली मिर्च पाउडर ऐड किया और आधा चम्मच मैंने डाला है ज़ीरा पाउडर। तो आप चाहें तो इसमें नमक भी ऐड कर सकते हैं, मगर मैं नमक नहीं ऐड करती। इसको हम अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। उसके बाद इसको मैं छान लूँगी। छानने के बाद हम इसको दबा के सारा इसका जो जूस है मैं निकाल लूँगी। जूस निकाल के उसके बाद मैं इसको सर्व कर लूँगी। बहुत ही मज़ेदार और हेल्दी रेसिपी है ये। हम लोग पहले नाश्ते में पहले जूस पीते हैं, उसके बाद हम नाश्ता करते हैं। जो भी नाश्ता हो हमारा जैसा भी हो, मगर सबसे पहले हमारा जूस होता है। और जूस हमारा फ्रूट का नहीं होता, बस सेब कभी कभार सेब डाल लेती हूँ या अंगूर हो या अनार, बस ये डाल लेती हूँ। तो आप लोग इस रेसिपी को लाजमी ट्राई कीजिएगा, आपकी हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। इसके साथ ही मुझे इजाज़त दें, मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखना। अल्लाह हाफिज़।